दादी की बकरी बहुत सारा दूध देती है। दादी एक दिन सोचती है क्यों ना बकरी के दूध का मक्खन बनाकर बाजार में बेचा जाए। फिर दादी बकरी के दूध का ताज़ा मक्खन बनाने लगती है और फिर मक्खन को बाजार में बेचने ले आती है। दादी का मक्खन लोगों बहुत पसंद आता है और दादी का मक्खन तुरंत बिक जाता है। फिर दादी मक्खन को बेचकर बहुत सारे पैसे कमा लेती हैं और उन्हीं पैसे से एक एयरप्लेन खरीद लेती है। अब दादी और बकरी एक दिन एयरप्लेन से कहीं घूमने जा रही होते हैं। तभी अचानक से एयरप्लेन में आग लग जाती है और तेजी से जमीन पर गिरने लगती है और दादी मर जाती है, लेकिन बकरी बच जाती है और बहुत रोने लगती है क्योंकि किसी ने लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।